हे गाइस, आज की इस वीडियो में जानेंगे हम हमदर्द जोशांदा के बारे में। ये हमदर्द कंपनी का है। मार्केट में 40 रुपये का अवेलेबल है और इसमें 33 ग्राम आता है। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। जोशांदे का आपने आधा भाग ले लेना है। तकरीबन आपने इतना लेना है और 1 गिलास पानी इसमें डाल लेना है और इसको तब तक पकाना है जब तक इसका चौथाई भाग ना रह जाए। कम से कम आपने 15 मिनट तक इसको पकाना है। बात कर लेते हैं इसके बेनिफिट्स की। इसके बेनिफिट्स हैं, आपको अगर खांसी हो रही हो, सर्दी हो रही हो, जुकाम हो रहा हो, गले में जकड़न हो रही हो, गले में ख़राश हो रही हो, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको रात को सोने से पहले इसका सेवन करते हैं तो आपको इसके बेनिफिट ज़्यादा देखने को मिलेंगे। जब ये 15 मिनट के बाद बनकर तैयार हो जाएगा, आप इसको चाय छानने की मदद से छान सकते हैं और चाय की तरह आप इसको सिप सिप करके पी सकते हैं। हमदर्द जोशांदा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तब तक के लिए बाय।